मैं ऐसे नॉर्मल कीबोर्ड यूज नहीं करता हूं, मैं यूज करता हूं ऐसे मैकेनिकल कीबोर्ड 8 GB वाले। बहुत बढ़िया होते हैं, अफोर्डेबल होते हैं। ये है 2000 रुपए का। इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं। ये काफी अच्छी और तगड़ी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है यार। प्लास्टिक एंड एल्यूमिनियम यूज किया गया है। ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, इसमें बैक लाइटिंग है। मैं रात में काम करूँ तो यार मेरे को कीज दिखे तो बैक लाइटिंग मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। हर रो का कलर चेंज है एंड बहुत सारे इफेक्ट मिलते हैं, प्लस 3 ब्राइटनेस लेवल है जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो फंक्शन बटन से। जो फंक्शन बटन है उसको प्रेस करके अपना वॉल्यूम को अप कर सकते हैं, डाउन कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं। मेरा जो गेमिंग एक्सपीरियंस था वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा था। अब देखो यार, मैं बहुत ही हार्डकोर गेमर हूँ, तो मैंने बहुत सारे गेम्स खेले लाइक PUBG, फोर्टनाइट, फॉलआउट 4, फीफा। ये जो कीबोर्ड है ये फुल साइज कीबोर्ड है, 104 कीज के साथ आता है। ब्लू स्विचेस है हर की में, 1.8 मीटर की लॉन्ग वायर है। सो गाइस, दिस इज द बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड एट अ वेरी अफोर्डेबल प्राइस।